आप इस वीडियो में जान सकते हैं कि जब इमिग्रेंट्स और नए आने वाले अफराद को कनाडा में बेशुमार मसाइल दरपेश होते हैं तो क्या ऐसे में उन्हें हेपेटाइटिस सी के बारे में भी फिक्रमंद होना चाहिए इमिग्रेंट्स कनाडा में हेपेटाइटिस सी से मुतासर होने वाली छह तरजीही गिरोहों में से एक है इमिग्रेंट्स को सेहत की सहूलतें हासिल करने में कई रुकावटों का सामना करना पड़ता है कैनेडा पहुंचने के बाद इमिग्रेंट्स में हेपेटाइटिस सी की तीस में 10 साल तक लग सकते हैं और मुनासिब इलाज और देखभाल हासिल होने में मज़ीद पाँच साल लग सकते हैं कैनेडा में बहुत सा सेहत का अमला भी इस बात से नावाकिफ है कि इमिग्रेंट्स बड़ी तादाद में सी से मुतासर है इसीलिए वो उन्हें हेपेटाइटिस सी का टेस्ट करवाने को नहीं कहते इसके अलावा कैनेडा आने के बाद इमिग्रेंट्स के लिए उनकी अपनी कम्युनिटीज में हेपेटाइटिस सी की जांच के प्रोग्राम भी आसानी से मैसर नहीं है लोग हेपेटाइटिस सी के साथ कई साल तक बगैर किसी अलामत के रह सकते हैं हालांकि वायरस उनके जिगर को नुकसान पहुंचा रहा होता है वक्त गुजरने के साथ साथ जिगर का जख्म बढ़ता चला जाता है जिससे इस अहम वजू के लिए काम करना मुश्किल होता जाता है हेपेटाइटिस सी कैसे लगता है हेपेटाइटिस सी खून के जरिए लगता है हेपेटाइटिस सी उस वक्त मुंतकिल हो सकता है जब किसी ऐसे शख्स का खून जिसमें वायरस मौजूद हो किसी दूसरे शख्स के खून में शामिल हो जाए अब आप सोच रहे होंगे कि ये कैसे मुमकिन है? हेपेटाइटिस सी के मुंतकली के अहम तरीके ये हैं। तिब्बी दांतों या जराहे के आलात का दोबारा इस्तेमाल जो सही तरीके से जरासीम से पाक नहीं किए गए हो खून के मुंतकली या आज़ा की पैबंदकारी जिनको हेपेटाइटिस सी के लिए टेस्ट न किया गया हो अगर आपने उन्नीस सौ बानवे ऐसी पहले कैनेडा में खून या खून की मसनुआत लगवाई हो या किसी उजू की पैवंदकारी करवाई हो या किसी दूसरे मुल्क में उन्नीस सौ बानवे के बाद भी उनमें से कुछ करवाया हो और आप वहाँ हेपेटाइटिस सी की जाँच पड़ताल के बारे में मुतमईन नहीं तो अपने डॉक्टर या नर्स से हेपेटाइटिस सी का टेस्ट करवाने के बारे में बात करें मनुष्यात की तैयारी और लगाने के सामान का दोबारा या मुश्तर का इस्तेमाल इसमें सोईया सिरिंज, फिल्टर पानी और कुकर शामिल हैं। कनाडा में ये हेपेटाइटिस सी के फैलाव की सबसे आम वजह है इसके अलावा मुनश्यात के कश लगाने या मुनश्यात को नाक के जरिए खींचने में इस्तेमाल होने वाले आलात का दोबारा या मुश्तर इस्तेमाल भी हेपेटाइटिस सी के मुंतकली का बायस बन सकता है टाटो बनाने या जिस्म छेदने वाले आलात का दोबारा इस्तेमाल जिन्हें मुकम्मल तौर पर जरासीम से साफ नहीं किया गया हो इसमें सोईया स्याही और स्याही की दवा शामिल है हेपेटाइटिस सी की खून के जरिए मुंतकली के कुछ और भी तरीके हैं इसमें जाती निगहदाश्त की एशियाई का मुश्तर इस्तेमाल जिन पर खून के कतरे हो सकते हैं जैसे कि उस तरह, नाखून तराश और दांत साफ करने का ब्रश चाहे उन एशियाई पर खून की मकदार इतनी कम हो जो बजहिर नजर भी न आ सके कुछ ऐसे रवायती तरीका हाई इलाज जिनमें जल्द को काटा या छीदा जाता है इसमें एक्यूपंक्चर और हजामा की वो किस्म शामिल है जिसमें खून निकालने के लिए जल्द पर नश्तर से चीर लगाया जाता है अगर जल्द को काटने के लिए इस्तेमाल होने वाला नश्तर नया नहीं या मुनासिब तरीके से जरासीम से पाक नहीं किया गया और अगर एक्यूपंक्चर की सुइयां दोबारा इस्तेमाल की जाए हेपेटाइटिस सी आम तौर आरोप जिनसी अमल के जरिए नहीं लगता ताहम इस बीमारी की मुंतकली का इम्कान कुछ खास अवामिल की मौजूदगी में बढ़ जाता है जैसे कि अगर कॉन्डम के बगैर मक़द के जरिए जिनसी अमल किया जाए अगर कई लोग मिलकर जिनसी अमल में शरीक हों, अगर जिनसी अमल से पहले या उसके दौरान मुनियात का इस्तेमाल किया जाए अगर जिनसी अमल में खून मौजूद हो या अगर आप या आपके किसी साथी को वी या कोई और जिनसी तौर पर मुंतकिल होने वाली बीमारी हो कनाडा में आम तौर पर हमल के दौरान या बच्चे की पैदाइश के वक्त हेपेटाइटिस सी मुंतकिल होने का खतरा बहुत कम है लेकिन ये उन ममालिक में ज्यादा हो सकता है जहाँ सेहत का निजाम मुख्तलिफ है हेपेटाइटिस सी छाती का दूध पिलाने से नहीं फैलता अगर निपल फटे हो या खून बह रहा हो तो दूध पिलाना बंद कर देना चाहिए जब तक कि वो ठीक न हो जाए बहुत सी सरगर्मियाँ ऐसी हैं जिनके जरिए हेपेटाइटिस सी फैलने का कोई इम्कान नहीं रोजमर्रा के रे जैसे गले मिलना बोसा लेना या खाने पीने के बर्तनों या बैतुल खला के मुश्तर इस्तेमाल से हेपेटाइटिस सी लगने का कोई खतरा नहीं है। हेपेटाइटिस सी के बारे में मजीद जानने के लिए इस वेबसाइट पर जाएं hepCinfo.ca। सी ए यहाँ आप हेपेटाइटिस सी की मालूम अपनी जबान में पढ़ सकते हैं इसके अलावा आप अपने सेहत की देखभाल फराहम करने वाले अमले से भी बात कर सकते हैं